It's presented by AND TV. Javed Akhtar appears in conversation with Rakhshanda Jalil. This time I mean it. Ladies and gentlemen, I hope you're going to enjoy this session. I'm looking forward to this. We've been given a topic. We'll start with the topic, and at some point we are going to stray from it. So let me start with the topic, which is about your genealogy. Javed Sahab, your father, Janisar Akhtar, was a poet. Your grandfather, Mustar Khairabadi, was a poet. Your grandfather's mother, Hirma, was a poet. And the father too. And Hirma was a poet at a time when very few women were writing poetry, especially in Urdu. Your uncle from your mother's side is Majaz, the poet. You go and marry a poet's daughter. Now, is there a destiny, a plan? What do you attribute this to? DNA, environment, what? Well, as a matter of fact, it's difficult to answer. Because they say that it has said so far in psychiatry or science, by and large, that acquired craft or acquired knowledge doesn't pass through genes. But I suppose certain talent does. And then if you are born in a particular atmosphere, you are brought up in a particular ethos, so through some, without even your effort, through some process of osmosis, it is understandable that that thing gets into you. You get the detail of it. It may sound slightly immodern, but as a matter of fact, sometimes I feel that whatever I learned about language or poetry by the age of 15, if somebody who would be somewhere else, totally disconnected with this art, would like to learn that, he would have to really join some class for 8 to 10 years. But that came so very easily to me. That's very fortunate. But at the same time, all the children of poets don't become poets. All the progenies of painters don't become painters. So I think to some extent it is inherited, and someday science will accept that certain things pass through genes, like talent also. But I suppose it is the atmosphere that nurtures it. You grew up in the lap, quite literally the lap of a very powerful literary movement called the Progressive Writers Movement. Now, those of you who may not know, this was a very powerful literary movement, a grouping that swept through the 30s and was very active till the 50s. Of course, it's still there, but maybe it's not as powerful as it was. Your parents had colleagues and friends who were part of the movement. I'm sure there were people that you knew from an early age who were poets and writers among the group. When you went to work in the industry, they became your colleagues. Share some memories of growing up in the lap of this movement. Well, it may sound a bit funny to you, but it really is true. When I was 5 years old, I was totally convinced that Stalin is my grandfather. Honestly, I was convinced, and I remember that moment, maybe I was 5 and a half or 6, when it dawned upon me that it's not true, and I was highly disappointed. Because for quite some time, I genuinely believed that Stalin is my grandfather. So I was born in a family where half the family was in Congress, and rest of them were in Communist Party and hardcore comrade. I was never taught religion. As a matter of fact, right from my childhood, I was told to keep away from these things and these beliefs and so on. And poetry was in the atmosphere. So obviously, I mean, it was a matter of pride for a child to know what the adults think is a thing of certain premium. So by the time I was 12, I could recite poetry for perhaps an hour or so, other people's poetry, and by the time I was 15 or 16, for 5-6 hours. And as a matter of fact, even today, I can recite other people's poetry for hours. I remember so much of poetry. And I think anybody
who wants to write poetry, first of all, should read a lot of poetry and by heart it. That is important. Because when you by heart the poetry, you internalize it, you start understanding the rhythm and the weightage of words and the sound, the phonetics of language and so on. So I have been very fortunate that way that I was given all the opportunity to learn. You have said in an interview once, I think, that where other Muslim children have the azan said in their ear, you had your father read from the Communist Manifesto. That's true. Yeah? You know, that's interesting. When I was born in Gwalior. So there is a tradition in Muslims that when the baby is born, they read azan in their eyes, hopefully in low notes. In the years. So I was born in the hospital in Gwalior, and my father's friend came and somebody reminded him that there is a tradition in Muslims who do this, so what are you going to do? So he saw Communist Manifesto in somebody's hand, so he took that and he recited in my ears, "Workers of all the nations, unite." Javed sahab, mere khayal se angrezi mein bahut baatein ho gayi, ab zara hindustani mein baat ki jaye. Ji haan, mujhe bhi aisa lag raha tha ki we are talking about Urdu poetry in English. And talking in English. So talking about Urdu poetry in English is like trying to eat biryani with fork and knife. Chaliye biryani haath se khate hain. Ek bahut dilchasp qissa hai jo main to sun chuki hu, lekin main chahungi aap sab log जावेद साहब की ज़बानी सुने. मुख्तसरन वो कुछ इस क़स्म का है कि इनके दादा जिनका इंतकाल कोई करीबन 60 साल पहले हो चुका, नहीं ज़्यादा, 1927 जी 1927 में हो गया था. उनके कुछ कागजात इनको मिलते हैं और वो सफ़र उस बंडल में, लाल कपड़े के बंडल में लिखे लिपटे हुए वो कुछ कागज़ कैसे एक 5 जिल्दों की नहायत खूबसूरत, नहायत हैंडसम किताब की शक्ल में बनते हैं. जावेद साहब आपकी ज़बानी सुनते हैं. देखिए, माई ग्रैंड फादर वॉज अ वेरी वेल नोन पोएट एंड हिज पोएट्री, हिज गजल पोएम्स हैड कम इन डिफरेंट मैगजीन्स ऑफ दैट टाइम एंड ही वॉज, कैन यू हियर मी क्लियरली? अच्छा, तो साहब मैं कह ही रहा था कि वो बड़े मशहूर शायर थे अपने वक्तों के, और अलग अलग मैगजीन्स में उनकी शायरी छपती भी रही. लेकिन वो अपने 50s में थे जब उनकी डेथ हो गई. वो सेशन जज थे कलकत्ता, वहाँ ग्वालियर में. और मुझे समझ में नहीं आता कि सारी ज़िंदगी वो लॉ में रहे, उसके बाद भी उन्हें इतना वक्त कैसे मिला कि उन्होंने इतनी पोइट्री लिखी, इतनी कि वो अभी भी मैं समझता हूँ ये सारी पोइट्री नहीं है. वो 5 वॉल्यूम्स में मैंने उसे छापा है भी. वो हुआ क्या कि मैं, मेरे फादर का जो घर था उसको मेरा भाई जो है उसको बेच के ट्रांसफ़र करा, दूसरा घर ले रहा था. तो उस प्रोसेस में जो घर का सारा सामान निकल रहा था, तो कहीं किसी मसेरी के नीचे से एक डिब्बा मिला. माय फादर हैड डाइड इन 1976, और ये बात है आज से 10-12 साल पहले. उसमें से वो डिब्बा निकला, तो उसमें उसने मुझे भेज दिया, इसलिए कि वो उर्दू पढ़ नहीं सकता है. तो अब बम्बई में पढ़े हुए बच्चे तो उर्दू जानते नहीं. तो कहा, भाई तुम देख लेना इसमें क्या है, कुछ काम की चीज़ हो तो. मैंने उसे रख दिया, इसलिए कि बड़ा सा दफ्ती का डिब्बा था, उसमें बहुत से कागज़ पड़े थे. ऊपर देखा था कुछ मैगजीन पुराने, कुछ लेटर्स, कुछ धोबी का हिसाब, ये सब भी. तो मैंने कहा चलो देखेंगे कभी. कई साल गुजर गए मैंने नहीं देखा. और उसके बाद एक दिन ऐसे याद आया, तो मैंने देखा, तो मुझे उसमें बहुत सारी चीज़ें मिली हैं, बड़े इंपॉर्टेंट लेटर मिले. और उसमें एक गठरी मिली बिल्कुल नीचे, जिसे मैंने खोला तो उसमें मेरे ग्रैंडफादर की कोई 150 या 175 के करीब गज़लें एंड अ प्रीफेस रिटन बाय माय फादर. तो वो छपवाना चाहते होंगे और नहीं छपा सके, डेथ हो गई उनकी. जो तो मैंने उसे पढ़ा लेके, तो उसमें मुझे ध्यान आया कि बहुत सारी पोइट्री जो मैं अपने ग्रैंडफादर की जानता हूँ वो इसमें नहीं है. बहुत से शेर जो मुझे याद हैं वो इसमें नहीं है. तो ये मुझे लगा कि ये कम्प्लीट नहीं है. और उनका जो प्रीफेस लिखा था उसमें भी उन्होंने लोगों का शुक्रिया किया था कि जिनसे जमा किए उन्होंने. तो मैंने डिसाइड किया कि बाकी मैं जमा करता हूँ. मुझे ये मालूम होता कि इस काम में 10 साल लगेंगे तो मैं नहीं करता,
मैं समझा कि साल छः महीने में हो जाएगा तो मैं दो नौजवान लड़के जो कि एमए थे बॉम्बे यूनिवर्सिटी से उर्दू में मैंने उन्हें अपने साथ लिया उनसे कहा भाई तुम मेरा एक काम करो प्रोफेशनल लेवल पे करो तुम्हें जमा करना है मैं तुम्हारी पूरी मदद करूँगा लेकिन मैं हर जगह जा नहीं पाऊँगा तो जहाँ जहाँ वो रहे थे जहाँ जहाँ वो कोर्ट्स में उन्होंने काम किया था डिफरेंट स्टेट्स में सब जगह वो गए आर्काइव में गए उनके रिकॉर्ड्स में पुराने जो लोग थे फैमिली जागीरदार ज़मींदार फैमिली उनकी जो पर्सनल लाइब्रेरी उसमें और वो ट्रिकल होता ही रहा वो ट्रिकल होता ही रहा तो अब ऐसा लगा कि थोड़ा और कर लें तो और आ जाएगा थोड़ा और कर लें तो और आ जाएगा वो आता रहा अब इसमें एक बहुत अच्छा जो ट्विस्ट है एक गज़ल जो आपने सबने सुनी होगी न किसी की आँख का नूर हूँ न किसी के दिल का करार हूँ जो किसी के काम ना आ सके वो मैं एक मुश्ते गुबार हूँ बड़ी मशहूर गज़ल है एंड 90% पीपल आर कन्विंस दैट दिस इज बाय बहादुर शाह जफर ये इसके ऊपर पिछले 50 साल से लिखा जा रहा है डिफरेंट मैगजीन में और बड़े क्रेडिबल और इम्पोर्टेंट स्कॉलर्स ने और क्रिटिक्स ने लिखा है कि एक्चुअली ये जफर की नहीं है बल्कि ये मुस्तर खैराबादी की गज़ल है इस पर बहुत आर्टिकल छपे हैं पिछले 50-60 साल लेकिन वो कॉन्ट्रोवर्सी अपनी जगह रही आई मेट अ जेंटलमैन इन आए बड़े अजीब हालात में उन्होंने अपने घर बुलाया उनकी बेटी मुझे मिली घर ले गई और उन्होंने कहा कि मेरी चार जनरेशन से मेरे पास मुस्तर के कुछ पुराने पेपर्स हैं बिकॉज माई ग्रैंडफादर जो है वो उनके दोस्त थे मुस्तर के एंड देवर टुगेदर इन भोपाल एंड सो ऑन डिटेल दिए तो वो पेपर्स मेरी फैमिली पेपर्स में कहीं रखे हुए हैं अच्छा वो भी ये ख़ानदानी किस्म के लोग जो होते हैं पुराने पेपर्स लाइब्रेरी और ये वो तो वो आप आइए तो मैं निकाल लूँगा आपको दे दूँगा मैंने कहा जी शुक्रिया कुछ दिनों बाद मैं तो गया नहीं मैसेज आई कि उनकी तो डेथ ही हो गई बड़ा अफसोस हुआ भाई उसके कुछ दिनों बाद उनकी बेटी जो मुझे ले गई थी उसने मुझे फ़ोन किया कि वो उन्होंने पेपर्स निकाल लिए थे तो वो आपको मैं पहुंचाना चाहती हूं और वो आई अपनी बहन और अपने ब्रदर इन लॉ के साथ और उसने मुझे एक तो नोटबुक दी और इस पर कुछ रख देना और एक दिखाई दे क्या है बच्चों का है और एक लिफाफा दिया बहुत ही बेरंग सा उस लिफाफे में कुछ फटे हुए चार छः पेपर्स थे जो किसी नोटबुक के जैसे निकल गए होते हैं कहानी ये है इसके पीछे कि दे वर टुगेदर इन 1923 एंड देन ही लेफ्ट एंड एक साथ वो एक ही गेस्ट हाउस में जो रॉयल गेस्ट हाउस था शीश महल वहाँ का भोपाल का उसमें रहते थे वन ऑफ देम वॉज जुडिशियल मिनिस्टर अनदर वॉज जुडिशियल सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट और वो चले गए उनके कुछ पेपर और डायरी पीछे रह गई थी जो इनके ग्रैंडफादर ने संभाल के रख ली थी कि भाई मिलूंगा तो दे दूंगा बट मुस्तर डाइड एंड दे नेवर मेट अगेन वो जो लिफाफे में से मैंने पेपर निकाले तो उसमें मुस्तर की कुछ पोइट्री कुछ जो नॉन पोइट्री थी लिखी हुई है वो एंड ऑन वन पेपर मुस्तर की हैंड राइटिंग तो मैं पहचानने लगा था इसलिए कि इतनी जगह से हमने जो पेपर कलेक्ट किए थे तो मुस्तर की हैंड राइटिंग थी न किसी की आँख का नूर हूँ न किसी के दिल का करार हूँ पूरा मुस्तर के हाथ का उनकी डायरी में लिखा हुआ मुझे तो दिस वॉज द अल्टीमेट प्रूफ देन आई फाउंड अ बुक इन लखनऊ लाइब्रेरी जिसका मैंने डिटेल उसके प्रेफरेंस में दिया है जो 1928 में छपी हुई बुक है जिसमें जो साहब ने लिखी है उसने इस गज़ल की बुराई की कि मुस्तर की ये गज़ल सिर्फ गाने में अच्छी लगती है लिख के देखो तो इसमें कोई ख़ास बात नहीं तो मतलब ये नहीं है कि उसने तारीफ में कहा है तो ये कॉन्ट्रोवर्सी जो इतने बरस से चल रही थी वो हमेशा के लिए बंद हो गई ही वॉज रियली एन एक्सेप्शनली टैलेंटेड मैन जो मैंने पढ़ा वो उतना ही अच्छा हिंदी में उन्होंने दोहे भी लिखे हैं उन्होंने कृष्ण भजन भी लिखे हैं उन्होंने प्योर उर्दू में गज़लें भी लिखी हैं मगर एक रिकॉर्ड उनका है आई थिंक ही हैज़ रिटन पोइट्री इन द लॉन्गेस्ट मीटर ऑफ द वर्ल्ड उनकी एक गज़ल है जिसका एक जो पंक्ति है एक जो मिसरा है वो एक पेज पे आता उसे सुनाइए प्लीज इस बार वो मैं लेके आया
کی ہے پوری غزل سنایا تو یہ سیشن ہی ختم ہو جائے گا اس لیے میں آپ کو ایک لائن سناؤں گا تو پھر آپ لوگ بہت انسسٹ کیجیے گا تو میں دوسری لائن بھی سناؤں اسے کیوں ہم نے دیا دل جو ہے بے مہری میں کامل جسے عادت ہے جفا کی جسے چڑمیر و وفا کی جسے آتا نہیں آنا غم و حسرت کا مٹانا جو ستم میں ہے یا گانا جسے کہتا ہے زمانہ بت بے مہر و داخواز جفا پیشہ فسوسات ستم خانہ برانداز غضب جس کا ہر ایک ناز نظر فتنہ مشاتیر بلا زلف گراگیر غم و رنج کا بانی قلب و درد کا موجب ستم و جور کا استاد جفا کاری میں ماہر جفا کیش و ستمگر جو ستم پیشہ ہے دلبر جسے آتی نہیں الفت جو سمجھتا نہیں چاہت جو تسلی کو نہ سمجھے جو تشفی کو نہ جانے جو کرے قول نہ پورا کرے ہر کام ادھورا یہی دن رات تصور ہے یہی دن رات تصور ہے کہ ناحق اسے چاہا جو نہ آئے نہ بلائے نہ کبھی پاس بٹھائے نہ رخ صاف دکھائے نہ کوئی بات سنائے نہ لگی دل کی بجائے نہ کلی دل کی کھلائے نہ غم و رنج گھٹائے نہ رہو رسم بڑھائے جو کہو کچھ تو خفا ہو کہے شکوے کی ضرورت جو یہی ہے تو نہ چاہو جو نہ چاہو گے تو کیا ہے نہ نبھاؤ گے تو کیا ہے بہت اتراؤ نہ دل دیکھے یہ کس کام کا دل ہے غم و اندوہ کا مارا ابھی چاہوں تو میں رکھ دوں اسے تلموں سے مسل کر ابھی منہ دیکھتے رہ جاؤ کہ ان کو ہوا کیا کہ انہوں نے میرا دل لے کے میرے ہاتھ سے کھویا ایک اور سنیں گے کیا کہتے ہیں ارشاد اچھا ہلو یا پے گلگشت گلستان کو گئی ان کی سواری جو چلی باد بہاری تو کھلی پھولوں کی کیاری کہیں کلیاں ہوئی ظاہر کہیں غنچے ہوئے پیدا کہیں بیلا کہیں لالا کہیں سوسن کہیں شبو کہیں جوہی کہیں گیندا کہیں چمپا کہیں نسری کہیں نرگس ہوئی شاخوں پہ نمودار وہ شاخیں جو برنگے ترے تسلیم جھولی تاکہ قدم لیں گلے ناراستہ خوبی کہ جسے تو کہے شایا ہے کہ جب تک ہے خوشی نظر رشک قمر غیرت گل آئے چمن سیم بدن ماہ جبھی غنچہ دہن دیکھے اگر اس کی پبن گل وہیں شمع لگے جس کی نظر سامری فن جس کی مشاتیر ہے اسی کے لیے سامان مہیا ہے اسی کے لیے اسباب فراہم کہیں سبزے کا بچھا فرش کے کہ وہ سوئے وہ گلے تر کہیں میووں کے لگے ڈھیر کے کھائے وہ ستمبر کہیں پانی سے بھرے ہوس کے پیلے وہ ستمبر کہیں پٹری کی تمنا کہ اس کے قدم چوموں کہیں مہندی کی خواہش کے مجھے پیس ہی ڈالے کہیں میووں کی یہ حسرت کہ ہمیں توڑ کے پھینکے کہیں شاخوں کا یہ منشا کہ یہ سائے میں بیٹھے کہیں پانی کا یہ مطلب کہ یہاں آ کے نہ آئے کہیں پھولوں کے یہ ارمان کہ ہم سایہ فگن ہوں کہیں قمروں کے تجسس کے رٹے جاتی ہے کوکو کہیں بلبل متلاشی کدھر ہے بوتے گلو بوتے گلو Breathless, right? جاوید صاحب ایک سیریس سی ذرا بات کی جائے کہا جاتا ہے کہ ادب ایک آئینہ دکھاتا ہے سماج کو اور سماج جیسا بھی ہے اس آئینے میں آپ کو نظر آتا ہے اچھا برا خراب جیسا آپ کا سماج ہے ویسا آپ کا آئینہ ہے آپ سوشلی انگیج لٹریچر کے بارے میں کیا سوچتے ہیں آپ کے خیال سے ضروری ہے ادب کو سماج سے جڑے ہونے کا دیکھیے اصول بنانے کی ضرورت ہی نہیں ہے اگر ہم اپنے لٹریچر کو سوشل ریئلٹی سے اس لیے جوڑ رہے ہیں کہ یہی صحیح کام ہے تو ہم جھوٹے طریقے سے جوڑ رہے ہیں آپ کا اگر دل چاہ رہا ہے یہ ایک بات کہنے کا وہ کہیے وہ جو بھی بات ہو وہ کہتے ہیں دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے یہ سوچ کے کہ دس از ڈن دس از رائٹ وہ غلط ہے یہ جو کوشچن ہے آرٹ فار آرٹ سیک اور آرٹ فار لائف سیک مجھے یہ بات دونوں ہی طرف سے غلط لگتی ہے
ये कौन होता है कोई भी कि ये प्रिंसिपल बना दे कि अब आप जो लिखिएगा वो आर्ट फॉर आर्ट से होना चाहिए या आर्ट फॉर लाइफ से होना चाहिए. राइटर को छूट होनी चाहिए, जो उसका दिल चाह रहा लिखे, कभी वो लाइफ से एक लिखेगा कभी आर्ट से एक लिखेगा, जो चाहे करे. उसमें मैं समझता हूँ कोई प्रिंसिपल बनना ज़रूरी नहीं. ये कागज़ मैंने उठा लिया था तो आगे चलने से पहले वो भी आपको बताऊँ क्या है. देखिए पोइट्री में, उर्दू पोइट्री में दो चीज़ें होती है. एक तो होती है काफिया, काफिया विच इज इन इंग्लिश राइम, कि दवा है, क्या है, बता है, सुना है, किया है, ये तो किया, बता, सुना, हवा, ये तो राइम हो गया. लेकिन ये जो है बाद में आ रहा है, ये क्या है? जैसे कोई उम्मीद बर नहीं आती, कोई सूरत नज़र नहीं आती, तो नज़र बर ये तो राइम है, तो ये आती क्या है, नहीं आती क्या है? ये है रदीफ. तो रदीफ इंग्लिश पोइट्री में नहीं होती, ग्रीक पोइट्री में नहीं होती, लैटिन पोइट्री में नहीं होती, संस्कृत पोइट्री में नहीं होती, अरेबिक पोइट्री में नहीं होती. ये एक चीज़ है जो उर्दू पोइट्री में है कि वो राइम. जैसे अभी आप दोहा लेंगे तो रहीमन मुश्किल आ पड़ी टेढ़े दोहू काम, सीधे से जग ना मिले उल्टे मिले ना राम, तो राइम एंड में आता है. आप इंग्लिश में लेंगे तो अ फ्लावर बाय अ मॉसी स्टोन हाफ हिडन फ्रॉम द आई, फेयर एज अ स्टार दैट ओनली वन इज शाइनिंग द स्काई, तो आई एंड स्काई, इसके बाद कुछ नहीं है. लेकिन उर्दू पोइट्री में इसके बाद होता है, उसे रदीफ कहते हैं. अब देखिए मुस्तर ने गज़ल लिखी है जिसमें पहला वर्ड जो है वो राइम है एंड रेस्ट ऑफ द लाइन इज रदीफ. दिल नादा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है, क्या है इज रदीफ. ना हाउ कैन रदीफ बी सो बिग दैट ओनली फर्स्ट वर्ड विल बी राइम एंड रेस्ट ऑफ इट विल बी रदीफ. वफा क्या कर नहीं सकते हैं वो, लेकिन नहीं करते. कहा क्या कर नहीं सकते हैं वो, लेकिन नहीं करते. मसीहाई का दावा और बीमारों से गफलत, दवा क्या कर नहीं सकते हैं वो, लेकिन नहीं करते. अब ये जो क्या कर नहीं सकते हैं वो, लेकिन नहीं करते, दिस होल थिंग इज रिपीटेड रिकरिंग एंड शेयर आर चेंजिंग. मगर ये इतनी बड़ी लाइन जो मीनिंग चेंज करती है ओनली फर्स्ट वर्ड से. कभी दादे मोहब्बत दे के, मोहब्बत का अप्रिसिएशन करके, कभी दादे मोहब्बत दे के हक मेरी वफाओं का अदा, क्या कर नहीं सकते हैं वो, लेकिन नहीं करते. तो ये देखिए ये सब मास्टर्स के काम होते हैं. अब बताइए क्या पूछ रही है. आइए जानिसार की बात करते हैं, आपके वालिद की, आपके फादर की. लहजा और मूड कैसे जेनरेशन से बदलता है, उनका कुछ पढ़ के सुनाइए. देखिए हम लोगों में एक बहुत अच्छी बात है, हमारी फैमिली में एक ट्रेडिशन है कि हम ट्रेडिशन फॉलो नहीं करते. तो माई फादर वॉज टोटली अ डिफरेंट काइंड ऑफ अ पोएट देन फ्रॉम हिज फादर, एंड वॉट एवर आई हैव रिटन इज टोटली अवे फ्रॉम माई फादर स्टाइल. लेकिन एक चीज शायद कॉमन है हमारे यहाँ, इट इज परहैप्स द इन्फ्लुएंस ऑफ अवध. अवध वॉज अवे फ्रॉम डेली. डेली की उर्दू जो थी, एक स्कूल डेली स्कूल, एक लखनऊ स्कूल कहलाता था, डेली की उर्दू में पर्शियन वर्ड ज़्यादा थे. लखनऊ की अवध का जो कल्चर था वो ज़्यादा रूटेड था अपनी मिट्टी में, और वो ट्रेडिशनली लखनऊ के राइटर्स और पोएट्स पर्शियनाइज लैंग्वेज इस्तेमाल करना पसंद नहीं करते थे. उनकी ज़बान बहुत ट्रांसपेरेंट और बहुत सादा होती थी हमेशा, यानी इस हद तक कि एक आरजू लखनवी एक पोएट थे, किसी ने कहा कि साहब उर्दू जो है अगर पर्शियन वर्ड आप नहीं इस्तेमाल करेंगे तो उर्दू है क्या? तो उसने कहा देखिए हम दुनिया की किसी भी लैंग्वेज के वर्ड इस्तेमाल कर सकते हैं, एवरी लैंग्वेज इज फ्री टू डू दैट, लेकिन हमारी ज़बान पर्शियन के वर्ड्स पर डिपेंड नहीं करती है. और मैं एक पूरी किताब लिखूंगा उर्दू में जिसमें एक वर्ड पर्शियन रूट्स का नहीं होगा, और उसने लिखी पूरी किताब में कोई वर्ड जो है इट वॉज नॉट रूटेड इन पर्शियन वर्ड और लैंग्वेज. ये है सच्ची उर्दू, वो कहता ये है. तो मेरे फादर की भी पोइट्री जो है वो बहुत ट्रांसपेरेंट और क्लीन लैंग्वेज में है. यू विल हार्डली सी एनी पर्शियनाइज एक्सप्रेशन इन दैट, है ही नहीं.
बहुत सिंपल जबान मैं कुछ आपको सुनाता हूँ जी क्या कह रहे हाँ है तो ये जो है इन्होंने जो पोडियम हटा दिया कैन वी गेट द पोडियम बैक वेरी क्विकली कितना टाइम लगे जल्दी से क्या वजह है कि एक हाथ में माइक को दूसरे हाथ में पेपर लेके वो पढ़ना जो है बड़ा क्लमजी हो जाता है वैसे भी पोइट्री ऐसे अब हाथ में कॉर्डलेस माइक लेके कोई ऐसा लगता गाने लगो देखिए एक पोएम है आखिरी मुलाकात दिस इज रिटन बाय माय फादर आखिरी मुलाकात जैसे कि कोई आईसीयू में हो तो वहाँ विजिटर्स नॉट अलाउड होता है तो कुछ वो मोमेंट है एंड ही हैड रिटन दिस पोएम व्हेन ही वाज रियली वेरी अनवेल आखिरी मुलाकात मत रोको इन्हें पास आने दो ये मुझसे मिलने आए हैं मैं खुद न जिन्हें पहचान सकूं कुछ इतने धुंधले साए हैं दो पांव बने हरियाली पर एक तितली बैठी डाली पर कुछ जगमग जुगनू जंगल से कुछ झूमते हाथी बादल से ये एक कहानी नींद भरी एक तख्त पे बैठी एक परी कुछ गुनगुन करते परवाने दो नन्हे नन्हे दस्ताने कुछ उड़ते रंगी गुब्बारे बिब्बों के दुपट्टे के तारे ये चेहरा बन्नो बूढ़ी का ये टुकड़ा माँ की चूड़ी का मत रोको इन्हें पास आने दो ये मुझसे मिलने आए हैं मैं खुद न जिन्हें पहचान सकूँ कुछ इतने धुंधले साए हैं अलसाई हुई रुत सावन की कुछ सौंधी खुशबू आंगन की कुछ टूटी एक टूटी रस्सी झूले की एक चोट कसकती कूल्हे की सुलगी सी अंगीठी झाड़ों में एक चेहरा कितनी आड़ों में कुछ चांदनी रातें गर्मी की एक लप पर बातें नरमी की कुछ रूप हंसी काशानों का कुछ रंग हरे मैदानों का कुछ हार महकती कलियों के कुछ नाम वतन की गलियों के मत रोको इन्हें पास आने दो ये मुझसे मिलने आए हैं मैं खुद न जिन्हें पहचान सकूं कुछ उतने धुंधले साए हैं कुछ चांद चमकते गालों के कुछ भंवरे काले बालों के कुछ नाजुक शिकने आंचल की कुछ नर्म लकीरें काजल की एक खोई कड़ी अफसानों की दो आंखें रोशन दानों की एक सुर्ख दुलाई गोट लगी क्या जाने कब की चोट लगी एक छल्ला फीकी रंगत का एक लॉकेट दिल की सूरत का रूमाल कई रेशम से कढ़े वो खत जो कभी मैंने न पढ़े मत रोको इन्हें पास आने दो ये मुझसे मिलने आए हैं मैं खुद न जिन्हें पहचान सकूं कुछ इतने धुंधले साए हैं कुछ उजुड़ी मांगे शामों की आवाज़ शिकस्ता जामों की कुछ टुकड़े खाली बोतल के कुछ घुंघरू टूटी पायल के कुछ बिखरे तिनके चिलमन के कुछ पुर्जे अपने दामन के कुछ तार से थर्राए हुए कुछ गीत कभी के गाए हुए कुछ शेर पुरानी गजलों के उनवान अधूरी नज़मों के टूटी हुई एक अचकों की लड़ी एक खुश कलम एक बंद घड़ी मत रोको इन्हें पास आने दो ये मुझसे मिलने आए हैं मैं खुद न जिन्हें पहचान सकूं कुछ इतने धुंधले साए हैं कुछ रिश्ते टूटे टूटे से कुछ साथी छूटे छूटे से कुछ बिगड़ी बिगड़ी तस्वीरें कुछ धुंधली धुंधली तहरीरें कुछ आंसू छलके छलके से कुछ मोती ढलके ढलके से कुछ नक्शे हैरान हैरान से कुछ अक्स ये लर्जां लर्जां से कुछ उजड़ी उजड़ी दुनियाएं कुछ भटकी भटकी आशाएं कुछ बिखरे बिखरे सपने हैं ये गैर नहीं सब अपने हैं मत रोको इन्हें पास आने दो ये मुझसे मिलने आए हैं मैं खुद न जिन्हें पहचान सकूं कुछ इतने डू यू सी दैट इन दिस पोएम ओनली विद स्ट्रोक्स राइट फ्रॉम चाइल्डहुड टू एडोलेसेंस टू फ्रस्ट्रेशन टू द लास्ट मोमेंट ऑफ लाइफ द पोएम ट्रेवल्स राइट फ्रॉम द बिगनिंग टिल द एंड एंड ओनली इन स्ट्रोक्स आई थिंक इट्स अ ब्यूटिफुल पोएम और बोलिए अब मैं वापस जाता हूँ जावेद साहब वहीं से भी आप और कुछ चीज़ें अभी पढ़ सकते हैं आप चाहें तो वहीं से बात की जा सकती है आप वहीं रहें तो बेहतर तो
तो मुझे पेपर चाहिए होंगे. अच्छा, चलिए. तो ये आपको, ये आप ये लैंग्वेज देखते हैं कैसी है, कि इसमें कोई ऐसा मुश्किल आपको नहीं लगता किसी को भी जो उर्दू ना भी पढ़ता हो ना पढ़ी हो उसने, तो वो हिंदुस्तानी जबान, एक जबान थी हिंदुस्तानी. गांधी जी तो कहते थे कि नेशनल लैंग्वेज हिंदुस्तानी होनी चाहिए, अब उसका नाम ही नहीं लेता कोई. ये हिंदुस्तानी हम लोग जो हैं आपस में जो बातें करते हैं, हम कोई ना चेस्ट उर्दू में बोलते हैं ना चेस्ट हिंदी में बोलते हैं, हम हिंदुस्तानी में बात करते हैं. तुम जा रहे हो, मैं आ रहा हूँ, खाना खाओगे, पानी पियोगे, तुम्हें भूख लगी है, कैसे हो, अच्छे हो, ये कौन सी भाषा है? ये उर्दू है कि हिंदी है? अब इसे आप लिख दीजिए राइट से लेफ्ट तो उर्दू हो गई, और लेफ्ट से राइट तो हिंदी हो गई. इतना है. तो ये अब फिर हम लोग उसको ऐसे बनाते हैं लैंग्वेज को कि भाई किसी को कन्फ्यूजन ना हो जाए कि ये उर्दू नहीं है. तो जान के ऐसी जबान बना देते हैं जो लोग समझ ही नहीं रहे. वही हिंदी के साथ होता है कि हमारे एक डायरेक्टर साहब थे जिनके यहाँ मैं असिस्टेंट होता था, कमाल अमरोही साहब. तो उन्होंने एक दिन मुझे एक लेटर दिया कि जाके लक्ष्मीकांत प्यारेलाल को दे दो, जो म्यूज़िक डायरेक्टर हैं पिक्चर के. तो मैंने जाके वैसे वैसा दे दिया, उन्होंने पिक्चर ही छोड़ दी. तो वो लेटर में इंस्ट्रक्शन थे कि कैसी क्या उसमें होना चाहिए. तो उसमें एक लाइन थी कि सालार जमात मिसर उला की नगमा संजी में मसरूफ़ है, ता वक्त के दीगर असाब जमात मिसर सानी के बाकिया रकान की अदायगी कर रहे हैं. इसका मतलब यह है कि लीड वॉयस पहली लाइन गा रही है, कोरस सेकंड लाइन गा रहा. तो ऐसे ही आप ये जमान तो कोई बोलता नहीं भाई. या आप अगर किसी से कहेंगे कि एक पके माटी के पात्र में दुख शर्करा युक्त घरा कंदरा उपजीत उषण पे प्रदान करो, तो ज़रा मुश्किल होगा इसका ट्रांसलेशन करके. आप सिर्फ इतना कह दें कि एक प्याली चाय दे दो तो अच्छा रहेगा. मगर ये कि फिर कैसे लगेगा कि हमको लैंग्वेज आती है जब तक हम इतना मुश्किल नहीं बोलें. बेचारी उर्दू के साथ एक अजीब ट्रेजेडी है, जब तक आपकी समझ में आती है उर्दू आप समझते ही हिंदी है, जब समझ में आना बंद होती है तब कहते हैं उर्दू है. जी अब सवाल आप वहाँ से करें, मैं जवाब यहाँ से दे दूँगा. लेकिन आपकी जब जीनियोलॉजी की बात होती है तो मजाज के बगैर वो फैमिली हिस्ट्री इनकम्प्लीट है. आपके मामू मजाज थे जो शुरू में तो एक रोमांटिक शायर थे, लेकिन फिर वो रेवोल्यूशनरी भी शायर थे, प्रोग्रेसिव भी थे, और एक ऐसे वक्त में जब सोशल मीडिया नहीं था वो अपने वक्त के रॉक स्टार थे. यानी यूनिवर्सिटी कैंपसेस में जहाँ जहाँ मजाज जाते थे एक झमघट था, लड़कियाँ आहें भर रही होती थी, लड़के उनकी शायरी याद करते थे. तो मजाज का वो ज़माना ज़रा हमारे लिए दोबारा याद कराइए, और कोई चीज़ मजाज की पढ़ के सुना दीजिए. मजाज मेरे ख्याल से ही वॉज अ पायनियर पोएट ऑफ प्रोग्रेसिव राइटर्स इन उर्दू. वो जो पहले जो नज़में आपको मिलती हैं या पहली जो शायरी मिलती है उर्दू में प्रोग्रेसिव राइटर जो लेफ्टिस्ट और एटलीस्ट लेफ्ट ऑफ द सेंटर और लिबरल एंटी फंडामेंटलिज्म एंटी रिग्रेसिव एटीट्यूड्स जो पोइट्री मिलती है, वो तो पहला शायर जो है वो मजाज है इसमें. Even Faiz joined him. They were contemporaries and colleagues and very good friends. Faiz also joined him later. ये जो पहला शायर है वो progressive poet in Urdu is definitely Majaz, beyond any doubt. And he died very young. और एक बहुत ही मतलब वो क्या होता है, कुछ लोग यंग मर जाते हैं तो फिर हमेशा यंग ही रहते हैं. जो जेम्स डीन हो, मार्लन मोनरो हो, तो ये कीट्स है, शैले है, ये कभी बूढ़े हो ही नहीं सकते. अब ये हमेशा के लिए अब हज़ारों साल की जब तक दुनिया है ये यंग रहेंगे. ऐसे ही मजाज का था. ही डाइड परहैप्स ही वाज व्हेन ही वाज 40. और एक बहुत रोमांटिक फिगर, नेवर गॉट मैरिड, ही वाज एक्सट्रीमली पॉपुलर, ही वाज अ हार्ट थ्रॉब. अब उस ज़माने में और ज़्यादा पोइट्री का रिवाज था, अब तो इतना नहीं है, लेकिन मैं देखता हूँ कि फिर टर्न हो रहा है वापस यंगर जनरेशन में पोइट्री से लिटरेचर से इंटरेस्ट बढ़ रहा है. तो ही वॉज रियली अ रॉक स्टार. एंड देन ही गॉट He fell in love with a married woman and never got married because of her and died ultimately in frustration.
तो अब वो एक बिल्कुल एक रोमांटिक देवदास जैसी कहानी भी है साथ में और इतनी खूबसूरत पोएट्री भी है मजाज की. जो बहुत सी पोएम मशहूर हैं जो सबसे पहले जिसका जिक्र होता है वो आवारा. आवारा एक पोएम है जिसमें एक आदमी बस देख रहा है ज़िंदगी को, घूम रहा है एमलेसली एंड व्हाट ही इज़ वॉचिंग उसके ऊपर पोएम है, जिसकी वो एक लाइन है जो बार बार आती है, ए गमे दिल क्या करूँ, ए वहशत दिल क्या करूँ, मशहूर पोएम है उनकी. तो वो जो इमेजरी मजाज की होती थी बहुत खूबसूरत थी कि एक महल की आड़ से बीच में कहीं शहर की रात और मैं नाशाद और नाकारा फिरूँ, जगमगाती जागती सड़कों पे आवारा फिरूँ, गैर की बस्ती है कब तक दर बदर मारा फिरूँ, ए गमे दिल क्या करूँ, ए वहशत दिल क्या करूँ. तो उसमें तरह तरह की इमेजेस हैं एंड ये मेरे फादर की भी पोइट्री और मजाज की पोइट्री में जो इमेजरी है बड़ी स्ट्रॉन्ग है. सुनाऊंगा मैं आपको कुछ इस तरह का कि जहाँ एक जगह कहते हैं, एक महल की आड़ से निकला वो पीला महताब, जैसे मुल्ला का मामा जैसे बनिए की किताब, जैसे मुफलिस की जवानी जैसे बेवा का शबाब, ए गमे दिल क्या करूँ, ए वहशत दिल क्या करूँ. इस तरह ये जो इमेजरी है ये मेरे फादर की पोइट्री में भी बहुत है. जैसे कि वो है कि अब्र में छुप, अब्र यानी बादल, अब्र में छुप गया है आधा चांद, चांदनी छन रही है शाखों से, जैसे खिड़की का एक पट खोले झांकता हो कोई सलाखों से. या याद माजी यानी बीते हुए दिनों की याद, माजी इस पास्ट. याद माजी में यूं ख्याल तेरा डाल देता है जहन में हलचल, दौड़ते में किसी हसीना का जैसे आ जाए पाँव में आंचल. जैसे अच्छी इमेजेस मिलती हैं. जावेद साहब, आपकी शायरी सुने बगैर तो ये महफिल मुकम्मल नहीं है. जी जल्दी से मैं सुना देता हूँ, बिल्कुल ज़रा इसे टू वे करेंगे, कुछ सवाल जवाब. एक सुना देता हूँ, भाई एक ही. एक मेरी पोएम है आंसू. जी, किसी का गम सुन के मेरी पलकों पे एक आंसू जो आ गया है, ये आंसू क्या है, ये आंसू क्या है, गवाह है मेरी दर्दमंदी का, मेरी इंसान दोस्ती का, ये आंसू क्या एक सबूत है मेरी जिंदगी में खुलूस, सिंसियरिटी, खुलूस की एक रोशनी का, ये आंसू क्या ये बता रहा है कि मेरे सीने में एक हसास दिल है जो कि किसी की दिलदोज दास्तां जो सुनी तो सुन के तड़प उठा है, पराए शोलों में जल रहा है, पिघल रहा है. मगर मैं फिर खुद से पूछता हूँ, ये दास्तां तो अभी सुनी है, ये आंसू भी क्या अभी ढला है, ये आंसू क्या मैं समझूं पहले कहीं नहीं था, मुझे तो शक है कि ये कहीं था, ये मेरे दिल और मेरी पलकों के दरमियान एक जो फासला है, जहां ख्यालों के शहर बसते हैं और ख्वाबों की तुर्बतें हैं, ग्रेव्स हैं, जहां मोहब्बत के उजड़े बागों में तलखियों के बबूल हैं और कुछ नहीं है, ये आंसू शायद बहुत दिनों से वहीं छुपा था. जहां मोहब्बत के उजड़े बागों में तलखियों के बबूल हैं और कुछ नहीं है, जहां से आगे हैं उलझनों के घनेरे जंगल, ये आंसू शायद बहुत दिनों से वहीं छुपा था. जिन्होंने इसको जन्म दिया था वो रंज दो सरोज, मतलब एक्सपीरियंसिंग, समझदारी, होशियारी. जिन्होंने इसको जन्म दिया था वो रंज तो मसलहत के हाथों न जाने कब कत्ल हो गए थे, तो करता फिर किस पे नाज आंसू कि हो गया बेजवान आंसू विदाउट एनी रीजन. न मौत पर था, न क्रेडिबल था, न रास्तों ही से बाखबर था, तो चलते चलते ठिटक गया था, झिझक गया था. इधर से आज एक किसी के गम की कहानी का कारवां जो गुजरा, यतीम आंसू ने जैसे जाना कि इस कहानी की सरपरस्ती मिले तो मुमकिन है रहा पाना. इधर से आज एक किसी के गम की कहानी का कारवां जो गुजरा, यतीम आंसू ने जैसे जाना कि इस कहानी की सरपरस्ती मिले तो मुमकिन है राह पाना. तो एक कहानी की उंगली थामे उसी के गम को रुमाल करता,
उसी के बारे में झूठे सच्चे सवाल करता, ये मेरी पलकों तक आ गया है। अब आप सवाल कर सकते हैं जनता की अदालत, लेकिन बहुत छोटे सवाल रखिए और सवाल कीजिए, टिप्पणी या ऑब्जर्वेशंस मत कीजिए। देखिए छोटे सवाल किए वरना मैं लंबे जवाब नहीं दे पाऊंगा। चलिए मैडम, यू नीड अ माइक, माइक कहाँ है? हेलो। हेलो। बड़े सालों से आपकी फैन हूँ और मेरी खुशकिस्मती है कि मैं आपके भाई को जानती हूँ, तो उनकी शायरी बहुत सुनी। किसकी? आपके भाई सलमान अख्तर। सलमान, अच्छा आप कैसे जानती हूँ? मैं भी साइकाइट्रिस्ट हूँ। पर मेरा सवाल ये है, मैं यहाँ बैठ के सोच रही हूँ कि आप दोनों के, आपके बच्चे मूवीज में हैं और उनका बेटा भी फिल्म डायरेक्टर है और बेटी आर्टिस्ट है, सो शायरी इसके आप दोनों के बाद कहाँ जाएगी? नहीं, मेरे तो बच्चे जो हैं वो दोनों लिखते हैं, जोया भी लिखती है और फरहान भी लिखते हैं, एंड दे आर गुड पोएट। आई डोंट नो व्हाई दे आर टू शाई टू गेट इट पब्लिश, बट दे राइट इन इंग्लिश, बट दे राइट गुड पोएट्री। तो पब्लिश नहीं हुआ ना? अनदर क्वेश्चन, दिस लेडी हियर इन द फ्रंट, कैन यू जस्ट पास दिस हियर? भाई वो मैंने लिखा ज़रूर था, लेकिन मेरा कोई मेंटल, एक बात बताऊँ, मेरा एक मेंटल ब्लॉक है, जो भी मैंने पोइट्री अपना जो अपने लिए लिटरेरी पोइट्री जो लिखी है वो मुझे हर वर्ड याद है, जो मैं फिल्म के लिए लिखता हूँ वो जिस दिन लिख के दे देता हूँ उस दिन भूल जाता हूँ, वो मुझे नहीं याद रहती, तो मुझे थैंक यू वेरी मच, लेकिन ऑनेस्टली वो मुझे याद नहीं। जी मेरा सवाल नहीं है, लेकिन मैं जनाब से रिक्वेस्ट करूंगा कि जो आपकी लेटेस्ट गज़ल है, जिधर जाते हैं सब जाना उधर अच्छा नहीं लगता, ये जरा सुना दीजिए। ठीक है साहब, ये गज़ल के दो तीन शेर सुना देता हूँ आपको। पामाल का मतलब पामाल रास्ता यानी ट्रॉडन पाथ, जिस पे बहुत लोग चले हैं, जिधर जाते हैं सब जाना उधर अच्छा नहीं लगता, मुझे पामाल रस्तों का सफ़र अच्छा नहीं लगता, गलत बातों को खामोशी से सुनना हामी भर लेना, गलत बातों को खामोशी से सुनना हामी भर लेना, बहुत हैं फ़ायदे इसमें मगर अच्छा नहीं लगता, मुझे दुश्मन से भी खुददारी की उम्मीद रहती है, खुददारी सेल्फ रिस्पेक्ट, मुझे दुश्मन से भी खुददारी की उम्मीद रहती है, किसी का भी हो सर कदमों में सर अच्छा नहीं लगता, किसी का भी हो सर कदमों में सर अच्छा नहीं लगता। यही एक दो तीन और शेर जी। चलिए क्या क्वेश्चन है? ये माइक जो है पहुंच नहीं पा रहा लोगों तक, प्रॉब्लम ये। जी हाँ, मैं एक दो छोड़ दिए उधर दे दीजिए, अब कुछ तो छोड़ू जिंदगी में। हेलो जी, जावेद साहब नमस्कार। नमस्कार। मैंने आपको बहुत पहले से देखा है, उस टाइम से देखा है जब राजेश खन्ना अपने घर से निकलते थे और वो सुनने में आता था कि जब वो वापिस अपने घर पहुंचते थे उनकी कार का रंग जो है वो सफ़ेद से लाल हो जाता था, इतने उनकी फैन होती थी, इतनी उनकी फैन होती थी। अभी उसके बाद में फरहान अख्तर का टाइम आया, समय में क्या परिवर्तन आया है, थोड़ा आप इसके ऊपर प्रकाश डालेंगे प्लीज, राजेश खन्ना से लेके फरहान अख्तर तक। अब पहले तो आपने कार देखना छोड़ी कि नहीं, पहले तो ये अंतर आना चाहिए कि अब आप कारें देखना छोड़ दीजिए। होता है, एक वही बड़ी अच्छी लाइन है शायर की, आज मैं हूं जहां कल कोई और था, ये भी एक दौर है वो भी एक दौर था। जी there's a man here, here in the leather jacket.
साहब आदाब। आदाब जी, मुझे सवाल पूछना था कि शायरी और गज़ल इसके अंदर कुछ सोशल कंसर्न भी हो सकते हैं या फिर सिर्फ हमारा एक्सप्रेशन है, जो भी हमारे मन में आए वो हमें कह देना चाहिए, या कुछ सामाजिक अर्थ भी हो सकते हैं? बहुत होते हैं। ये जो पूरा प्रोग्रेसिव राइटर्स मूवमेंट था और ये पैन इंडियन था, सारे भाषा के राइटर्स उसमें इन्वॉल्व थे, और मैं बड़े प्राइड से बात कहता हूँ कि उसमें बहुत लीडिंग राइटर्स और पोइट जो हैं वो उर्दू के थे। तो ये पोइट्री और लिटरेचर जो है, जो लिखा गया वो सामाजिक इश्यूज़ पे ही लिखा गया। एक्चुअली मेरे फादर ने किताब एडिट की थी, हिंदुस्तान हमारा, जो दो वॉल्यूम में है और आप लोग वो देवनागरी में आपको मिलेगी, राजकमल ने प्रकाशन ने छापी है वो। उसमें आप देखेंगे कि पिछले 250-300 साल में जो भी हमारे फ्रीडम मूवमेंट के माइलस्टोन्स हैं, जो भी हमारे नेशनल लीडर्स हैं, जो भी हमारे त्यौहार हैं, जो भी हमारे पॉलिटिकल सोशल कंसर्न्स हैं, उस पे उर्दू में क्या पोएट्री हुई। न सिर्फ बल्कि जो हमारे डेटीज हैं, राम पे, कृष्ण पे, शिव पे, पार्वती पे क्या पोएट्री हुई है, हिंदुस्तान की 1857 के स्ट्रगल पे क्या पोएट्री हुई है, आज़ादी के लिए क्या पोएट्री हुई है, सोशल इनजस्टिस पे, वीमन एम्पावरमेंट पे, और आज से नहीं, ये बरसों से ट्रेडिशन है। तो ये मतलब जब शायद लोगों ने वीमन एम्पावरमेंट के बारे में यूरोप में और अमेरिका में बात भी नहीं की थी, जब फ्रांस में और कई कंट्रीज में औरतों को वोटिंग का भी राइट नहीं था, उस वक्त भी उर्दू पोएट्री में आपको वीमन एम्पावरमेंट पे पोएट्री मिलेगी। तो एक बात मैं आपको बताऊं, ये जो हम लोग गज़ल भी पढ़ते हैं, गज़ल में बिकॉज गज़ल जो है वो एक बहुत ही यूनिक फॉर्म ऑफ राइटिंग है, आपको पूरी बात दो लाइनों में कहनी है, तो अगर दो लाइनों में आपको कहनी है तो हर बार आप डिटेल में नहीं जा सकते, सो यू डिवेलप सिंबल्स। अब गलत आमतौर से लोग गलत समझते हैं, जैसे रिंद जो पीने वाला है, जो मैखाने में रहता है, मैखाना सिंबल टैवर्न का नहीं है, पब का नहीं है, मैखाना इज द सिंबल ऑफ पोएट्री, वो उसको एक सिंबल बनाया है ऑफ फ्री थिंकिंग। अब मैखाना वो है जो एंटी हरम है, हरम है मॉस्क, या दैर है मंदिर, जिनके दैरो हरम के खिलाफ है मैखाना। तो वो ट्रेडिशन है जो फंडामेंटलिस्ट ट्रेडिशन के खिलाफ, में वहाँ कौन रहता है, वहाँ रिंद रहता है। रिंद कौन है? द फ्री थिंकर, नॉट द ड्रंकर्ड। और जो जब हम ये पोएट्री इस्तेमाल करते हैं तो हम सोशल इश्यूज पे बात कर रहे हैं विद दिस। मैं आपको शेर सुनाता हूँ, जिन्हें प्यास है उन्हें कम से कम, जिन्हें प्यास कम उन्हें दम बदम एवरी मोमेंट, मेरे साखिया तेरे मैकदे का निज़ाम है कि मजाक है। अब ये शराब की बात नहीं है, ये सोशल इनजस्टिस एंड रॉन्ग डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज एंड वेल्थ है। तो जिन्हें प्यास है उन्हें कम से कम, जिन्हें प्यास कम उन्हें दम बदम, मेरे साखिया तेरे मैकदे का निज़ाम है कि मजाक है। ये क्या है? ये बात जो है ये सोशल मैसेज है इसमें। तो वो इस अगर वो बिल्कुल, इफ दे स्टार्ट कॉलिंग स्पेड अ स्पेड देन इट विल बिकम प्रोज और प्रोजेक। तो इट इज टोल्ड इन सिंबल्स, इट इज टोल्ड इन अ पोएटिक मेटाफर, मगर बात जो है वो ज़्यादातर जो आज की पोएट्री पिछले 50-60-70 साल की वो इन्हीं इशूज पे है, ऐसा नहीं है। तो ये तो इनहेरेंट है, और ये कोई मैं नहीं कहता सिर्फ उर्दू में है, दूसरी लैंग्वेज में यही है। अब वो सब वो गुलो बुलबुल और महबूब की गली वगैरह सब आउट हो चुका है जी। द क्वेश्चन हियर वेयर जी, आदाब जावेद जी, राइट जी जी, कहिए। आपने अभी जिक्र करा अपनी गुफ्तगू के अंदर कि जबान का असर रहा दिल्ली के जो शायर रहे, जो पोइट रहे, और लखनऊ पे अवध का असर रहा। तो इसके साथ थोड़ा अगर आप नज़रिया डालें कि जैसे हम जब दिल्ली के जो पोइट हुए उनसे जो नज़म निकलती है पोइट्री, उसमें काफ़ी दर्द भरा अंदाज रहा है, और लखनऊ के अंदर एक मिजाज जो रहा है वो आशिकाना अंदाज रहा है, मोहब्बत का अंदाज रहा है, तो ये उस वक्त के जो नज़रिया था सूरत हाल उसका इन्फ्लुएंस रहा? अरे भाई, अब हम लोग खुश रहते थे तो ऐसे लिखे, आप लोग को दिल्ली में कुछ प्रॉब्लम रहे होंगे, अब हम क्या करें है?
There's a person next to you, Salman. Ji. This side. Excuse me, I'm here. अभी आपने कहा कि आप एक ऐसे खानदान से आते हैं जहाँ पे ट्रेडिशन फॉलो नहीं करना ही एक ट्रेडिशन है. तो एक बहुत पॉपुलर सॉन्ग आया था बीच में, कोलावेरी डी. ये बहुत ही यंग हार्ट्स को थ्रॉप करने वाला सॉन्ग था, वो शायद आपको अच्छा नहीं लगा. तो मेरा सवाल यह है कि ट्रेडिशनल पोइट्री और जो एक पॉपुलिस्ट पोइट्री है उसमें आप क्या फ़र्क समझते हैं, एंड विच इज़ बेटर? नहीं, ट्रेडिशनल पोइट्री भी बहुत बुरी हो सकती है और पॉपुलिस्ट पोइट्री भी बहुत अच्छी हो सकती है. मैंने उसको अगर नहीं पसंद किया तो उसकी वजह नहीं कि वो ट्रेडिशनल पोइट्री से संबंध नहीं रखती थी. आई फाउंड इट सेंसलेस. एंड मॉडर्निटी एक बात है एंड बीइंग सेंसलेस दूसरी बात है. तो ये किसने कहा है? एक फैसला कर लिया गया, पता नहीं किस कोर्ट में हुआ था, कि आइदर यू कैन बी सेंसिबल और इंटरटेनिंग. ये चॉइस है, ये चॉइस नहीं है. यू कैन बी इंटरटेनिंग वाइल बीइंग सेंसिबल एंड यू कैन बी वेरी बोरिंग वाइल बीइंग सेंसिबल एंड यू कैन बी वेरी बोरिंग वाइल बीइंग सेंसलेस. तो ऐसे कोई कंडीशन नहीं है. अभी कोई भी काम करो, किसी भी जॉन में काम करो, उसमें कोई एस्थेटिक, कोई सेंसिबिलिटी तो होनी चाहिए ना, कोई भी लैंग्वेज हो. और उसमें लाइट हार्टेड गाने शैलेंद्र ने भी लिखे हैं, नहीं लिखे, साहिल ने भी लिखे हैं. ए मेरी टोपी पलट किया साहिल ने लिखा था, शैलेंद्र ने लिखा दिल का हाल सुने दिल वाला. आप जरा सुनिए वो गाना, आप कहते वाह क्या गाना है. तो ऐसा नहीं, आप लाइट हार्टेड गाना लिखिए मगर उसमें भी कुछ आपकी कला तो होनी चाहिए. ये कुछ एक जिब्रिश. अच्छा, जिब्रिश आप जान के अगर कर रहे हैं वो भी ठीक है, गलती से जिब्रिश हो रहा है तो बहुत बुरी बात. सर जी, सर दिस साइड, सर दिस साइड. हेलो सर, मेरा नाम नमन है. सर इतनी सी चीज़ बोलना चाहूँगा, ये नहीं कहूँगा कि लिरिसिस्ट कैसे बनते हैं, बट एक सवाल, जो आज के टाइम पे जो म्यूज़िक है उसके लिए जब हम अगर किसी प्रोड्यूसर या म्यूज़िक डायरेक्टर के पास जाते हैं तो वो अगर ये कहे कि आपको आज के ज़माने के गाने लिखने पड़ेंगे, मोहब्बत से काम नहीं चलेगा, इश्क की बातें करने से काम नहीं चलेगा, आपको आइटम नंबर भी लिखना पड़ेगा, तो एक लिरिसिस्ट अपनी सोच को इश्क और मोहब्बत से हटा कर एक आइटम नंबर की सोच पर कैसे लेके जाए? सर अगर लिरिसिस्ट बनना है तो सिर्फ वो इश्क और मोहब्बत से तो लिरिसिस्ट बन के इंडस्ट्री के अंदर एक बहुत ऊंचा मुकाम, जहां वो चाहता है कि लोगों को अपने अल्फाज से समझाए कुछ, तो अगर नहीं चाहता हो तो भी आइटम नंबर उसको लिखना पड़ेगा. नहीं देखिए, एक तो आप जब फिल्म का गाना लिखते हैं तो फिल्म का गाना आपको एक सिचुएशन दी जाती है, उस पर लिखना होता है कि ये है सिचुएशन, कैरेक्टर्स की ये सिचुएशन है, ये ड्रामा यहाँ तक पहुँचा है, यहाँ एक गाना आ रहा है. अच्छा, आइटम सॉन्ग जो एक वर्ड होता है ये अजीब सा है कुछ, मतलब ये है कि पिक्चर अलग है आइटम अलग है. तो भाई गाना तो हमेशा हमारे, ये ट्रेडिशन कोई फिल्म का नहीं है, ये हमारा हज़ारों साल का ट्रेडिशन है. वो तो आप मिर्च कटिका और शकुंतलम और जो संस्कृत के प्लेज हैं 2,500 और 3,000 साल पुराने, उनमें भी गीत होते थे. हम लोग जो है रामलीला, कृष्ण लीला, हमारी नौटंकी, उर्दू पारसी थिएटर, जब टॉकी नहीं आया था सब में गीत होते थे. हमारे यहाँ ये हज़ारों साल का रवाज है, हम कहानी गीतों के साथ सुनाते हैं, ये हमारा रवाज है और ये हमें छोड़ना भी नहीं चाहिए. आजकल के यंग जो डायरेक्टर हैं दे फील स्लाइटली एम्बैरेस्ड अबाउट इट, आई डोंट नो व्हाई. कल को आप ऑपरा बनाएंगे, इटालियन ऑपरा, का इसमें गाना नहीं होना चाहिए. भाई उसमें होता है, काबुकी रियल नहीं है, जैपनीज काबुकी नहीं, दिस इज द फॉर्म, हमारा फॉर्म ये है. लेकिन ये जो आइटम सॉन्ग एक चीज़ आई है, ये गाने, ये गाना जो होता है ये कहानी का इनहेरेंट हिस्सा नहीं होता है. ये ऐसा है कि मजारी के कंधे पे बंदर बैठा है, वो उतरा, उसने अपना तमाशा दिखाया, फिर कंधे पे बैठ गया, अब फिर मजारी अपनी बात कर रहा है, उसका कोई संबंध ही नहीं है. तो लेकिन आप ये भी देखिए कि अच्छा राइटर वो काम भी अच्छा ही करता है. गुलजार साहब का एक गाना है, मैं यहाँ आपको दिल से कहता हूँ कि मैं एनी भी करता हूँ, काश मैंने लिखा होता है, बीड़ी जलाई ले, बहुत उमदा गाना. तो वो भी आप अगर अच्छे राइटर हैं तो उसे भी आप अच्छी तरह करेंगे, और अगर आप इनकॉम्पिटेंट राइटर हैं तो आपको मोस्ट इमोशनल सिचुएशन दे दी जाएगी, उसमें भी ख़राब लिखेंगे आप. तो बाकी है कि अगर उन लोग का जिनके लिए आप काम कर रहे हैं, बिकॉज कमीशन वर्क, तो दे हैव टू अप्रूव, दे हैव टू लाइक इट, बिकॉज यू आर मेड टू ऑर्डर काम कर रहे हैं. तो अगर उनको आपका भला काम पसंद ही नहीं आता है, एक बार दो बार देख लिए, फिर कीजिए मत उनके साथ काम, छोड़ दीजिए.
जावेद साहब एक सवाल मेरा भी है जी, पीठ पे छुरा तो मारा ही जाता है जी, बोलिए। कैफी आजमी साहब ने एक दफ़ा कहा था कि फिल्मों के लिए गाना लिखना कुछ इस तरह से है कि पहले कब्र खोद लेना और फिर उसके लिए मुर्दा उस साइज का ढूंढना, तो ऐसा कोई वाकया आप? हाँ, मतलब ये खैर ये एक टंग इन चीक रिमार्क है, लेकिन आप लोग को बताऊँ कि ज़्यादातर क्या होता है कि हमको सिर्फ सिचुएशन नहीं दी जाती है बल्कि ट्यून भी दी जाती है। ये बहुत अच्छे अच्छे गीत जो आप सुनते हैं साहिर के, मजरू के, शैलेंद्र के, राजेंद्र कृष्ण के, भरत व्यास के, शकील के, ये ट्यून्स पे लिखे हुए गाने हैं, तो जिन्हें आता है ये काम वो सिचुएशन भी समझ लेते हैं और उसके बाद उस ट्यून पे आराम से लिख देते हैं, उनको मालूम है तरीका। बहुत से पोएट जो हैं वो बड़े कॉम्पिटेंट पोएट भी नहीं कर पाते ये काम, इसलिए कि हमारे यहाँ जो सारी पोएट्री है वो कोई 12 से 14 मीटर्स में है, तो वो दे आर फेमिलियर विद दोज मीटर्स। अब ये जो टुकड़े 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 आता है, अब ये जो गाना है अभी मैं कहीं टीवी पे सुन रहा था, आइडियल एग्जांपल तो नहीं फिर भी, देखिए साहिबो वो कोई और थी और ये नाजनी मैं इन पर मरता हूँ, अब ये टुकड़े हैं देखिए, तो इसमें आप सुनिए ज़रा इतना नहीं लिख सकते, देखिए ही आएगा बस, तो उसको कितने टुकड़े हैं और उनमें क्या क्या वर्ड डालना है उस हिसाब से गाना लिखते हैं। जाने क्या तूने कही, जाने क्या मैंने, ये पोइट्री का मीटर नहीं है मगर कितना खूबसूरत गीत लिखा है साहिर ने। तो जिन्हें ये हुनर आता है, ये सारे गाने जो शैलेंद्र के आप वाह वाह करते हैं वो सब ट्यून पे लिखे हुए गाने हैं, तो जिनको ये हुनर आता है कि ट्यून पे कैसे लिखा जाए वो काम कर लेते हैं, और कई बड़े बड़े पोएट आए वो नहीं कर पाए और वापस चले गए। हमारे पास सिर्फ 5 मिनट हैं और दो सवाल कर सकते हैं, एक यहाँ से और एक हाँ, मैडम यहाँ से। देखिए भाई ये विंग से बहुत सारे सवाल हो गए, अब उस विंग पे जाइए। सर सर एक मिनट इस तरफ, और वैसे भी मेरा दिल थोड़ा लेफ्ट विंग की तरफ ज्यादा रहता। सर एक मिनट, लेफ्ट साइड में आपके। सर सर इस तरफ जी। जावेद साहब प्रणाम। प्रणाम सर, मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ, कोई सवाल नहीं मेरा। ये तो अच्छी बात कही आपने, और बताइए। लेकिन सर मैं आपको थैंक्स करना चाहता हूँ, आज तक आपको टीवी पे देखा, जाने पहचाने एक्टिव जावेद अख्तर, क्लासिक लीजेंड यहाँ पे, बहुत बड़ा फैन हूँ सर आपका, थैंक्स करना चाहता हूँ फॉर द। सवाल क्या दोस्त? सवाल कोई नहीं है सर, थैंक्स हो गया, जितने जल्दी दे दो सर, एक मिनट सर, एक मिनट सर, आप उधर दे दो सर, पूरे शोले टीम के लिए मुगैम्बो एंड फॉर एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा, थैंक यू, वो उनको दी वो। सर सवाल है, द क्वेश्चन फ्रॉम दिस गर्ल जावेद सर, एक छोटा सा सवाल है जो आप कर चुके हैं वो सामने, एक छोटा है उन्हें दीजिए, दोबारा नहीं उनको दे दीजिए, दोबारा नहीं, चलिए। देयर इज अ लेडी हियर हुज बीन वांटिंग टू आस्क अ क्वेश्चन, क्विकली क्विकली मैम, पिंक जैकेट अक्टर साहब, और एक इसके कर दो बोल। नमस्कार जावेद साहब, मेरा पिंक जैकेट है। जावेद साहब बस एक गुजारिश है कि आप जो टीवी पे आते हैं एक्टिव जावेद अख्तर, उसका टाइम बढ़ा दिए तो अच्छा रहेगा जी। अच्छा क्यों आज? चलो जी बहुत अच्छा, शाम को आप 5 मिनट हैं, शाम को आपसे मिलते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, तो प्लीज टाइम बढ़वा दें, बहुत अच्छा लगेगा। अच्छा। Hi sir, I write poems and I need your suggestion. There's a poem and which has a lot of figure of speech, say metaphor, simile, personifications and more. And there's another which has rhyme schemes but no figure of speech. So which one seems better to you and why? And how should one write that seems better? अब तो ये तो मैं आपको poem पढ़के ही बता सकता हूँ कि मुझे कौन सी बेहतर लगेगी, ऐसे मैं कैसे, वो वाली poem मुझे अच्छी लग रही है जो आजकल मैं किताबें तो बिना पढ़े रिलीज ही कर रहा हूँ, मगर अब बिना पढ़े मैं poem कैसे हाँ कह दूँ। चलो चलो बोलिए। हाँ जी बोलिए अख्तर साहब, यहाँ का जो मुद्दा जो सब्जेक्ट है उससे हटके थोड़ा बात कर रही हूँ, एक छोटा सा सजेशन आपको दे रही हूँ अगर आप मान जाएं, प्लीज़ आप इतने सशक्त राइटर हैं, पोएट राइटर हैं, आप जानवरों के लिए कुछ क्यों नहीं? किसके लिए? जानवरों के लिए, जानवरों के प्रति सहिष्णुता। मैडम ने कहा कि आप बहुत अच्छे राइटर हैं लेकिन आप जानवरों के लिए कुछ नहीं लिखते, मैं तो ये समझ रहा था कि मैंने काफ़ी जानवरों के लिए लिखा है। जी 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 जी